नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल मैथ्स वर्ल्ड पर। दोस्तों, मैं हूं नीरज और मैं आज आप लोगों के बीच उपस्थित हूं BSSC का जो टाइपिंग का टेस्ट होने वाला है उसके रिगार्डिंग कुछ क्वेरीज को लेकर के। दोस्तों, आज हम लोग डिस्कस करेंगे BSSC के जो टाइपिंग टेस्ट है वो कब होने वाला है। टेंडर जो निकला हुआ था BSSC टाइपिंग लेने के लिए, एग्जाम एजेंसी के लिए टेंडर जो निकला हुआ था उस टेंडर का क्या हुआ और क्या 5वीं बार भी जो टेंडर है उसका डेट एक्सटेंड होगी। और आगे हम लोग बात करेंगे इसमें कि टाइपिंग स्पीड कितना मांगेगा और टाइपिंग एक्यूरेसी कितना होना चाहिए, हिंदी स्पीड कितना होगा और इंग्लिश स्पीड कितना मांगेगा। और उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि फिजिकल पोस्ट का मेरिट को देखते हुए टाइपिंग और नॉन टाइपिंग पोस्ट का जो मेरिट कट ऑफ है उस पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, क्या कट ऑफ बढ़ेगा और आगे क्या BSSC इस बार एकदम सेटिंग नहीं करेगी, उस पर भी हम लोग डिस्कस करेंगे। और सेटिंग करेगी तो हम लोगों को क्या कदम उठाना चाहिए उस पर भी आज हम लोग बात करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा क्योंकि आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आपके साथ धोखा होता है तो हम लोगों का अगला कदम क्या होगा, हम लोग किस रणनीति पर BSSC के सामने हम लोग आंदोलन करेंगे और शांतिपूर्ण ढंग से आंदोलन करेंगे, उस पर भी हम लोग आज बात करने वाले हैं। तो देखिए, फर्स्ट क्वेरीज है आज का कि कब होगी टाइपिंग टेस्ट। दोस्तों, इसका मैं आपको आंसर वीडियो के लास्ट में ज़रूर दूंगा, तब तक के लिए आप लोग नीचे के क्वेरीज को देखिए। नीचे का क्वेरीज है कि टेंडर का क्या हुआ। दोस्तों, अभी तक अगर देखा जाए तो 4 बार जो एग्ज़ाम करवाने वाली एजेंसी जो है उसको चूज करने के उसके लिए टेंडर जो निकला था उसका 4 बार डेट बढ़ाया जा चुका है। सबसे पहली बार आप देख रहे हैं कि डेट बढ़ा था। सबसे पहली बार जो डेट आया था 2 मार्च से 15 मार्च तक इसमें टेंडर भर करके देना था। लेकिन हुआ क्या कि इसमें कोई कंपनी, कोई एजेंसी टेंडर देने के लिए नहीं आई, तो डेट अगले बार फिर बढ़ाया गया। 15 मार्च से लेकर के 23 मार्च किया गया, इसमें भी कोई नहीं आया। फिर 23 मार्च से 31 मार्च किया गया, इसमें दो एजेंसी जो है सो टेंडर के लिए आया था। लेकिन क्या हुआ कि BSSC के साथ उसका काम नहीं बना और ये ज़्यादा पैसा मांग रहा होगा और BSSC पैसे देने के लिए तैयार नहीं है क्योंकि BSSC तो गरीब है, वो तो करप्ट है एकदम, वो तो पैसे देने के लिए तैयार ही नहीं है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि डेट फिर से बढ़ गया। अब 31 मार्च से 7 अप्रैल तक डेट हो गया, ठीक है। और आपने देखा होगा कि 2 मार्च से 15 मार्च तक डेट था, तो 15 मार्च के शाम को अगला नोटिफिकेशन आता था, ठीक है। यानी कि जो लास्ट डेट था उसके शाम को अगला नोटिफिकेशन आता था। लेकिन यहाँ पर चौथी बार डेट बढ़ने के बाद, चौथी बार डेट आने के बाद 7 अप्रैल के शाम को कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है, कोई नोटिफिकेशन इसमें नहीं आया है। यानी कि हम लोग अब सोच सकते हैं कि 7 अप्रैल के बाद नोटिफिकेशन नहीं आया, इसका मतलब है कि एग्ज़ाम एजेंसी जो है वो चूज कर लिया गया है, ठीक है। एग्ज़ाम एजेंसी चूज कर लिया गया है और पाँचवा बार एक्सटेंड होने का उम्मीद बहुत ही कम है, ठीक है। तो एग्ज़ाम एजेंसी अगर चूज कर लिया गया है BSSC के द्वारा तो 1 महीने के अंदर आपका एग्ज़ाम, यानी कि नेक्स्ट मंथ के 2nd वीक से आपका एग्ज़ाम ज़रूर BSSC का एग्ज़ाम टाइपिंग का आपको चालू हो जाने की उम्मीद है, ठीक है। अब देखिए, एग्ज़ाम जो करवाएगी वो कौन सी एजेंसी करवाएगी। तो दोस्तों, अगर दैनिक जागरण, न्यूज़ 18 ये सब का अगर न्यूज़ देख करके बात करें तो उसमें दिया हुआ था कि TCS पाटलिपुत्रा में एक TCS का एक एग्ज़ाम कंडक्ट कराने की जो इंस्टीट्यूट है वो वहाँ पर स्थित है। तो उसी इंस्टीट्यूट में आपका टाइपिंग करवाया जाएगा TCS में, ठीक है। जो कि अभी NTPC का एग्ज़ाम चल रहा है वो भी TCS कंडक्ट करवा रही है। तो TCS पर हम लोग विश्वास कर सकते हैं, वो जो एजेंसी है काफ़ी ईमानदार एजेंसी है TCS, ठीक है। तो TCS आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएगी, ठीक है। और आपका एग्ज़ाम मई के 2nd वीक से उम्मीद है कि स्टार्ट हो जाएगा। और बात रही अब कि टाइपिंग स्पीड क्या मांगेगा, टाइपिंग का जो स्पीड है वो क्या मांगेगा। तो दैनिक जागरण और हिंदुस्तान और कुछ न्यूज़पेपर हैं उसमें दिया हुआ था कि चेयरमैन से उन्होंने बात किया था कि हिंदी का टाइपिंग स्पीड 30 WPM और इंग्लिश का 40 WPM मांगेगा। लेकिन दोस्तों ये कहीं से भी फेयर नहीं है।
स्टूडेंट के साथ ये बहुत बड़ा धोखा है कि बिना, जैसे 2014 में एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन आया था तो उस नोटिफिकेशन में टाइपिंग का स्पीड को लेकर के कोई नोटिस नहीं दिया हुआ था, वहाँ पर कोई इन्फॉर्मेशन टाइपिंग के स्पीड को लेकर के नहीं था। और बिना इन्फॉर्मेशन दिए एकाएक अगर आप 40 WPM स्पीड का टाइपिंग मांग लेंगे तो ये कहीं से भी स्टूडेंट के लिए अच्छा नहीं होगा, ठीक है। और ये पूर्ण रूप से स्टूडेंट को धोखा दिया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर 40 WPM स्पीड बहुत ही ज़्यादा स्पीड होता है। अगर आप 1 साल 2 साल लगातार करेंगे तो आपका स्पीड 40 WPM तक पहुँच पाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप SSC CHSL SSC CGL में कुछ पोस्ट टाइपिंग का होता है और भी रेलवे है और BSSC भी प्रीवियस ईयर में टाइपिंग लिया था, तो वो सब की बात करें तो अगर SSC SSC CHSL की बात करें तो इसमें हिंदी का स्पीड रहता है आपका 30 WPM और इंग्लिश का स्पीड रहता है 35 WPM, ठीक है। और अगर हम लोग रेलवे के बारे में बात करें तो इसमें इंग्लिश का रहता है 30 और हिंदी का रहता है 25 WPM, ठीक है। ये और अगर हम आगे बात करें अगर BSSC प्रीवियस ईयर, तो BSSC प्रीवियस ईयर में ये जो रेलवे का ही ट्रेंड उसमें भी पहले चलता था, ठीक है। लेकिन इस बार हमको लगता है कि BSSC सेटिंग करना चाह रही है इस टाइपिंग के पोस्ट पर, इसलिए इसका टाइपिंग स्पीड 40 WPM बताया गया है, ठीक है। लेकिन उम्मीद नहीं है कि 40 WPM होगा, 35 WPM स्पीड ही इसमें लिया जाएगा। अगर हम पेपर पे विश्वास न करें, अगर हम लोग प्रीवियस ईयर जो BSSC टाइपिंग लिया था उस पर हम लोग बात करेंगे तो 35 WPM इंग्लिश और 30 WPM हिंदी का स्पीड ही इसमें होना चाहिए, ठीक है। अगर 5 स्पीड बढ़ाता भी है दोनों में तो भी आपका 35 और 30 होना चाहिए। लेकिन प्रीवियस ईयर में जो BSSC लिया था वो 30 और 25 का स्पीड ही लिया था। और टाइपिंग एक्यूरेसी की बात करें तो एक्यूरेसी यानी कि 90% आपका एक्यूरेसी होना चाहिए, 90% आपका एक्यूरेसी होना चाहिए। अगर आप 100 वर्ड टाइप करते हैं तो 100 वर्ड में आपका 90 वर्ड सही होना चाहिए, 10 वर्ड गलत होता है तो आपको माफ़ कर दिया जाएगा, ठीक है। और अगर आप टाइपिंग आपका स्पीड बहुत ज़्यादा है और आपका एक्यूरेसी बहुत कम है तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। अगर आपका टाइपिंग स्पीड 50 WPM है और आप टाइपिंग स्पीड 50 WPM है और आपका एक्यूरेसी अगर 80% हो जाता है तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। इसलिए आप लोग टाइपिंग स्पीड से ज़्यादा आप लोग एक्यूरेसी पर ध्यान दीजिए, एक्यूरेसी पर ध्यान देते हुए आप अपना टाइपिंग स्पीड बढ़ाइए, ठीक है। अब देखिए फिजिकल पोस्ट का मेरिट को देखते हुए टाइपिंग तथा नॉन टाइपिंग पोस्ट का मेरिट कितना जाएगा। यानी कि अगर हम अभी कुछ दिन पहले फिजिकल पोस्ट के लिए कुछ स्टूडेंट को शॉर्ट लिस्ट किया गया था तो उसमें बहुत सारे स्टूडेंट जिसका कि 115 मार्क्स था उसका भी नाम उस लिस्ट में नहीं आया है और कुछ स्टूडेंट है जिसका कि कम मार्क्स पे भी आ गया है। तो अभी ये कहना मुश्किल है कि उन्होंने BSSC ने किस प्रकार से शॉर्ट लिस्ट किया है कैंडिडेट को, जो कि अभी एक रहस्य बना हुआ है। तो इस पर हम लोग बात नहीं कर सकते हैं कि फिजिकल पोस्ट को देखते हुए नॉन टाइपिंग और टाइपिंग पोस्ट का मेरिट कितना जाएगा, इस पर हम लोग बात नहीं कर सकते हैं। बिना फिजिकल पोस्ट देखे हुए टाइपिंग और नॉन टाइपिंग के लिए जनरल कैटेगरी के UR के बात करें तो UR में टाइपिंग और नॉन टाइपिंग वाले के लिए, तो UR में अगर टाइपिंग पोस्ट के लिए आपका जो UR का रहेगा 100 के कम ही रहेगा, ठीक है, 100 के आसपास रहेगा। टाइपिंग के लिए, नॉन टाइपिंग के लिए 105 के आसपास ही रहेगा, ठीक है, कट ऑफ UR के लिए। और सब कैटेगरी के लिए तो इससे तो कम ही रहेगा, 1-2 नंबर। UR का है कि नॉन टाइपिंग के लिए 105 से 10 के बीच में रहेगा, ठीक है। अब क्या BSSC इस बार एकदम सेटिंग नहीं करेगी? ये ऐसा संभव है? आपको क्या लगता है कि BSSC एकदम सेटिंग नहीं करेगी? ये तो 1% भी सही नहीं है कि BSSC सेटिंग नहीं करेगी। BSSC तो सेटिंग करेगी ही, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन इस बार क्या होगा कि कम सेटिंग होगा, ठीक है। इस बार बहुत ही कम सेटिंग होने की उम्मीद है, क्योंकि इस बार पटना हाई कोर्ट जो है उस पर प्रेशर BSSC पे डाले हुआ है कि जल्दी एग्ज़ाम कंडक्ट कराने के लिए सब कुछ जल्दी प्रोसेस करके जून के महीने तक आपके हाथ में ज्वाइनिंग लेटर देने की बात
कोर्ट के द्वारा कहा गया है। ठीक है, अब देखिए 40 WPM स्पीड और 90% एक्यूरेसी के साथ 40 WPM स्पीड या 98% एक्यूरेसी के साथ 35 WPM स्पीड, दोनों में से कौन सा आपके लिए आसान होगा? अगर BSSC 98.5% एक्यूरेसी के साथ आपको 35 WPM स्पीड मांगता है या 90% एक्यूरेसी के साथ 40 WPM स्पीड मांगता है, तो हमारे अनुमान से, हमारे अपना जो एक्सपीरियंस है उसके अनुसार मैं अगर बताऊं तो ये आपके लिए इजी रहेगा और ये आपके लिए हार्ड हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि एक्यूरेसी ज़्यादा मायने रखता है। एक्यूरेसी को सही करना बहुत ही टफ हो जाता है, एक्यूरेसी को बढ़ाना। 98.5% एक्यूरेसी बहुत ही ज़्यादा होता है और 90% एक्यूरेसी नॉर्मल है, तो 90% एक्यूरेसी के साथ आप 40 WPM स्पीड मार सकते हैं टाइपिंग, लेकिन 98% एक्यूरेसी के साथ 35 WPM स्पीड मारना आपके लिए काफ़ी कठिन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चन का जवाब आपको ज़रूर मिल गया होगा, क्योंकि टाइपिंग अगर आपका स्पीड अभी टाइपिंग का 15 से 20 WPM टाइपिंग स्पीड है, 15 से 20 WPM, तो आप टाइपिंग पर डेली 3 से 4 घंटा प्रैक्टिस कीजिए। अगर BSSC 30 WPM 30 से 35 WPM स्पीड मांगता है तो आपका अभी 1 महीने में स्पीड पहुंच जाएगा 30 WPM से ऊपर। ठीक है, आप हार मत मानिए। अगर 40 स्पीड देख करके आप अगर हार मान रहे हैं तो ये बहुत ही गलत है। आप हार मत मानिए, आप अपना स्पीड टाइपिंग का बढ़ाते रहिए। और यहाँ पर अगर हमसे कोई पूछे कि कितना टाइपिंग स्पीड होना चाहिए, तो BSSC ने टाइपिंग स्पीड मेंशन किया ही नहीं था। तो जिसको भी टाइपिंग का ज्ञान है, जो भी टाइपिंग कर लेता है, उस सब का सिलेक्शन टाइपिंग पोस्ट पर होना चाहिए था हमारे, अगर हमसे कोई पूछे तो। ठीक है, तो हम लोग एक टेलीग्राम पर ग्रुप बनाएंगे BSSC के लिए। अगर इस बार 115, 110 ये सब स्टूडेंट का अगर शॉर्ट लिस्ट नहीं किया जाता है टाइपिंग पोस्ट पर, तो हम लोग आंदोलन करेंगे और ट्विटर कैंपेन भी करेंगे। इसका जानकारी मैं आगे आपको दूंगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। इससे क्या होगा कि जैसे मैं कोई इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा तो सबसे पहले इन्फॉर्मेशन आपके पास पहुंचेगा। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो अगर पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। बाय बाय, टेक केयर, बेस्ट ऑफ लक।